3 ऐसे जानवर जिनके बारे में आपको पता नहीं होगा। नंबर 3, इस हिरन के दांत इसके मुंह के बाहर होते हैं, इसलिए इन्हें वैम्पायर डियर या मस्क डियर कहा जाता है। लेकिन ऐसे दांत सिर्फ मेल डियर के ही होते हैं और ये वेजिटेरियन ही होते हैं। नंबर 2, ये कोई अर्थवॉर्म नहीं है बल्कि मैक्सिकन मॉल लिजर्ड है जिसके पास 2 फ्रंट लेग्स होते हैं और ये अंडरग्राउंड्स में बिल बनाकर रहते हैं। नंबर 1, ये दुनिया का सबसे रेयर जीव है जिसे बिग हेड टर्टल कहा जाता है और ये सिर्फ मेडागास्कर में ही पाया जाता है। इसके लिए एक लाइक तो बनता है।